पिताजी, मैं बाहर से वोल्केनो में होल बना के अंदर जाता हूँ। ओके वीर। चुलबुल, चलो हम जाके वीर की मदद करते हैं। ड्रिलिंग सूट ऑन। ड्रिलिंग सूट ऑन। आज इसकी जिंदगी का आखिरी दिन है। बॉस, उस मशीन का टेम्परेचर एकदम बढ़ा दो, वीर वही खत्म हो जाएगा। उस मशीन से टेम्परेचर धीरे धीरे बढ़ता है। एक साथ बढ़ाने का एक ही तरीका है कि उसे ब्लास्ट कर दिया जाए। लेकिन ब्लास्ट कैसे होगा बॉस? टिम्बक्टू, तुम मेरे एक रोबोट के साथ ये लेकर हमारे सीक्रेट टनल से जाओ और इसे हीटिंग गैजेट के बगल में रख के रिमोट से इसे ब्लास्ट कर देना। तो एक साथ सारा टेम्परेचर बढ़ जाएगा और वोल्केनो ब्लास्ट हो जाएगा। उसी के साथ ही वीर खत्म हो जाएगा।